अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट खुरम काजिम और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको बहुत बहुत खुशामदीद। व्यूअर्स, आज एक और बड़ी ज़बरदस्त, बेहतरीन और मुनासिब कीमत में गाड़ी लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं ये गाड़ी आपको ज़रूर पसंद आएगी। मज़ीद बताता चलूं, एक नया एडवांस और अमेजिंग फीचर भी इस गाड़ी में मुतारफ़ कराया गया है जो कि दूसरी कोई गाड़ियों में मौजूद नहीं है, जिसके बारे में जानकर आपको यकीनन बहुत खुशी होगी। इसकी तफसीलात भी इस वीडियो में हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं, तो बगैर स्किप किए इस वीडियो को एंड तक देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। व्यूअर्स, डाईहार्ट्सो कोरे ब्लू कलर में आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मॉडल है 2007 और सिंध कराची की रजिस्टर्ड है गाड़ी की नंबर प्लेट। राइट साइड से भी कंडीशन गाड़ी की बड़ी बेहतरीन और साफ़ सुथरी है और गाड़ी भी है फर्स्ट हैंड यूज़ है। टायर्स आप देख सकते हैं, अलॉय रिम टायर्स हैं गाड़ी के। और टायर के साइज़ की बात करें तो 12 साइज़ के टायर्स इस गाड़ी में यूज़ किए गए हैं और टायर भी इस गाड़ी के ट्यूबलेस हैं। गाड़ी ये होम यूज़ है और टोकन इसका लाइफ टाइम है। इसके साथ सीएनजी भी गाड़ी में मौजूद है और कंडीशन पीछे से भी बहुत बेहतरीन कंडीशन है गाड़ी की। कंडीशन लेफ़्ट साइड से भी गाड़ी की बड़ी साफ़ सुथरी और क्लीन है। और पेंट की बात करें तो पेंट टोटल जेन्युइन है इस गाड़ी का। शॉक्स भी गाड़ी के बिल्कुल ओके और परफेक्ट हैं। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात करें तो इस गाड़ी के फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है 30 लीटर्स यानी 30 लीटर और गाड़ी भी ये जापान असेंबल्ड है। व्यूअर्स, इसके कंप्लीट एक्सटीरियर रिव्यू के बाद अब आपको लेकर चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो सबसे पहले बात करेंगे गाड़ी की सीट्स की। सीट्स देख सकते हैं, बड़ी बेहतरीन सीट्स हैं। लेदर सीट्स कवर्स ऊपर चढ़े हुए हैं। मैट्स भी गाड़ी के न्यू हैं। और ट्रांसमिशन की बात करें तो ट्रांसमिशन इसकी ऑटोमेटिक है और साउंड सिस्टम भी गाड़ी का ओके है। इसके अलावा आप विंडोज़ देख सकते हैं, विंडोज़ भी इस गाड़ी की पावर है। डैशबोर्ड का रिव्यू आपके सामने है। डैशबोर्ड भी गाड़ी का बहुत अच्छी कंडीशन में है। इसके अलावा आप देख सकते हैं एलईडी स्क्रीन पैनल भी इसमें इंस्टॉल्ड है विद बैक कैमरा। और एसी भी गाड़ी का बिल्कुल ओके है, चिल्ड एसी है गाड़ी का। इसके साथ साथ गाड़ी भी है पावर स्टीयरिंग है। व्यूअर्स, हम कोशिश करेंगे इस गाड़ी से मुतल्लिक आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल्स प्रोवाइड करें। किलोमीटर की बात करें तो ये गाड़ी अब तक 2,82,000 किलोमीटर ये गाड़ी अब तक चल चुकी है। और गाड़ी भी है पेट्रोल और सीएनजी दोनों पे यूज़ हुई है। इसमें आपको दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे, पेट्रोल और सीएनजी, जिस पे चाहे आप गाड़ी यूज़ कर सकते हैं। और माइलेज भी गाड़ी का बड़ा बेहतरीन है। इसकी एवरेज की बात करें तो 1 लीटर में ये गाड़ी 13 से 14 किलोमीटर ये गाड़ी 1 लीटर में कर जाती है। जैसा कि कंडीशन से जाहिर है, बड़ी हिफाजत और केयर से इस गाड़ी को यूज़ किया गया है। इसके कंप्लीट इंटीरियर और एक्सटीरियर रिव्यू के बाद अब आपको लेके चलते हैं गाड़ी के इंजन की तरफ। जी, अब हम बात करेंगे गाड़ी के इंजन की। तो इसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन होने के साथ साथ 1000 सीसी पेट्रोल इंजन इस गाड़ी में आपको मिल रहा है। साथ सीएनजी भी मौजूद है। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं रिसेंटली न्यू बैटरी इसमें इंस्टॉल की गई है। और कंडीशन इंजन की बहुत साफ़ सुथरी और अच्छी कंडीशन है। इसके अलावा एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर और मोबाइल ऑयल भी इसका रिसेंटली अपडेट किया गया है। ओवरऑल कंडीशन की बात करें तो बड़ी ज़बरदस्त कंडीशन है इस गाड़ी की। कोई भी एडिशनल मेन काम इसका रिक्वायर्ड नहीं है, जस्ट बाय एंड ड्राइव। जी, अब हम बात करेंगे गाड़ी की कीमत की। तो कीमत की तरफ बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम लेकर हाजिर होते रहें। और अगर किसी भी गाड़ी से मुतालिक आपका एक क्वेश्चन है तो आप उसके लिए भी हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उसका इमीडिएटली आंसर प्रोवाइड करेंगे। और अगर आप अपने पसंद के ब्रांड या मॉडल की गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आप उसके लिए भी हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको आपके पसंद के ब्रांड और मॉडल की गाड़ी की वीडियो पर आकर सर्च कर हम आपको शेयर करेंगे। जी, अब गाड़ी की प्राइस के मुतालिक बात करेंगे तो आप सिर्फ 3 लाख एडवांस देकर आप ये गाड़ी हासिल कर सकते हैं और बकाया रकम की अदायगी आसान माना एक साथ में दे सकते हैं। ये भी एक बहुत अच्छी सहूलत आपको मिल रही है। जो भी मेरे भाई, जो भी मेरे दोस्त इंटरेस्टेड हैं, इस गाड़ी को ख़रीदना चाहते हैं, कार डीलर का नाम और नंबर आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उनसे बराह रास्त रब्ता कर सकते हैं। इस मामले पर आप उनसे कन्वर्सेशन कर सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।